डक या डव, डक, क्रो या स्पैरो, पैरोट, ईगल या किंगफिशर, ईगल, हैन या कुक, कुक, पिजन या स्पैरो, पैरोट, किंगफिशर या ह्यूमिंग बर्ड, ह्यूमर, वुडन पैकर या किंगफिशर, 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 स्पैरो या ब्लू स्पैरो, ब्लू स्पैरो, नाइट इंगल या ईगल, ईगल, पिजन या स्पैरो, पैरोट, स्पैरो या क्रो, क्या, क्रो, डक या पिकॉक, डक, डक, पिजन या रोस्टर, पिजन या रोस्टर, रोस्टर, अच्छा तो डक या पिकॉक, डक, वुडन पैकर या गोल्डफिन, कॉफी, क्या, कॉफी, पिजन या पैरट, पैरोट, पैरट या स्पैरो, स्पैरो, क्रो या पैरट, पैरोट, हैन या पैरट, हैन, पैरोट, पिजन या पैरट, पैरोट, पैरट एंड स्पैरो, पैरोट, क्रो एंड पैरट, पैरोट, हैन एंड पैरट। पैरोट, चलो भाई पैरट इज़ विन, ठीक है ज़ैनब, ओके। अब पैरट विन हो गया है ज़ैनब, ठीक है। आपका पसंदीदा जानवर कौन सा है? बकरी,